Evening, students. Yesterday we have talked about various modes of application. Today we want to move further, and today we want to discuss viscosity and how friction coefficient has been evolved. This is not possible ki baat viscosity ki ho aur hum Newton's law of viscosity ko discuss na kare. So before moving further, we'll discuss in brief what is this law. Newton's law of viscosity. We have all had this law in our previous classes, which states that when there is one plate which is stationary and another plate which is moving, and there is lubricant in between the two plates, the layer which is in contact with the stationary plate will have a tendency to stick to the plate, and if we move away from the stationary plate, the layers will tend to move with the in the direction of moving plate, and the ratio u by h, that is ratio of velocity upon distance from the stationary plate, is equal to u1 by h1, u2 by h2, as you can see in the diagram. And this is a Newton's law device hua, which states that shear stress, which is a force upon area, is proportional to the velocity gradient, which is u upon h. Or we can say that shear force P is equal to mu A u by h, where mu is absolute viscosity and A is area of plate, u is velocity and h is distance between the two plates. Mu ki jo SI unit hai, wo hai Newton second per meter square, or in other words we can say mega pascal per second. CGS system mein jo viscosity ki unit hai, wo hai poise, which is nothing but dyne second per cm square. लेकिन जो ये viscosity की unit poise है वो बहुत बड़ी unit है. आमतौर पे जो viscosities हम encounter करते हैं उनकी उनको हमको काफी छोटे order में लेना पड़ता है. तो popular unit is centipoise, which is written by Z. So SI unit में it is mu, and CGS system में it is Z. And the conversion between mu and z, which will be required when we will solve questions, it is given by mu is z upon 10 to the power 9, which can be easily verified. Now we want to see that how this evolution of friction coefficient has been done in the past. Iske liye bahut sare scientists, researchers ne pioneer work kiye. सबसे पहला जो काम किया वो किया पेट्रोफ ने, उसके बाद में मैकीज ने इन्वेस्टिगेशन किए, देन केम रेनॉल्ड्स इक्वेशन, रेनॉल्ड्स फाइनल इक्वेशन, और फाइनली रेमोंडी एंड बॉयड ने काम किया जिसको हम आज तक भी यूज करते हैं. तो आगे की स्लाइड्स में हम देखते हैं किस तरह से ये सिस्टम इवॉल्व हुआ. पहला पायनियर वर्क जो किया था इसके लिए वो किया था पेट्रोफ ने, and he has given one equation which is called as Petroff's equation. Petroff ne jo analysis kiya tha uske liye do assumptions mane gaye the. One was the shaft is assumed to be concentric with the bearing, and second is the bearing is subjected to light load. Ye assumptions bhi the, sath hi limitations bhi the, because the same equation cannot be used for shafts which is not concentric with the bearing. Humne kal dekha tha कि किस तरह से हाइड्रोलिक बेयरिंग केस में जब शाफ्ट हॉरिजॉन्टल है तो इनिशियली देयर इज मेटल टू मेटल कांटेक्ट एंड इट इज नॉट कंसेंट्रिक विद द बेयरिंग. बट फिर भी पेट्रोफ ने बहुत इंपॉर्टेंट इन्फ्लुएंसेस दिए जो हमको आगे के एनालिसिस में बड़े काम के हैं. लेट अस सी व्हाट वर्क पेट्रोफ हैज डन. पेट्रोफ ने न्यूटन्स लॉ ऑफ विस्कोसिटी को यूज किया, व्हिच स्टेट्स दैट फोर्स पी इज इक्वल टू म्यू ए यू बाय एच. अगर हम डायग्राम में देखेंगे तो डायग्राम को अगर हम एनालॉगी बनाएं न्यूटन्स लॉ से, तो जो बियरिंग की सरफेस है उसको फिक्स प्लेट माना है, और जो जर्नल की सरफेस है उसको मूविंग प्लेट माना है, और जो उनके बीच का डिफरेंस है उसको रेडियल क्लियरेंस सी नाम दिया गया है. अगर हम न्यूटन्स लॉ में की तरह बात करें तो टेंशियल फोर्स पी ए एरिया ऑफ जर्नल विच इज 2πr इंटू एल विच इज लेंथ ऑफ जर्नल, u is surface velocity 2 pi r into ns, and h is distance between journal and the bearing surface, which is nothing but c, radial clearance. अगर हम ये सारी values Newton's law of viscosity में रखते हैं,
what we are come up with? P, which is tangential frictional force, it is 4 pi square r square l mu ns over c, and torque will be this multiplied by r, radius of journal. So we come up with an equation of frictional torque, 4 pi square r cube l mu ns upon c, and we name it as equation A. Now this was the condition when it is not being subjected to any load, it is running without load. A load W is being acting on the bearing, little load W is being acting on the bearing, we can determine what will be unit bearing pressure. We know that unit bearing pressure will be load upon projected area, and area is 2R into L. So pressure is W upon 2R into L, or W is 2PR into L. Ye hai hamara radial force. So frictional force ho jayega, friction coefficient into W, और फ्रिक्शनल टॉर्क हो जाएगा F into W into R. अगर हम W की वैल्यूज रखते हैं, सो फ्रिक्शनल फोर्स जो टॉर्क जो हमको मिलेगा, वो मिलेगा F into 2PRL into R. इसको हमने नाम दिया इक्वेशन B. अगर हम इक्वेशन A और B को इक्वेट करें, क्योंकि दोनों ही इक्वेशन टॉर्क के लिए हैं, और टर्म्स को रीअरेंज करें, तो व्हाट वी आर कम अप विथ, दिस इज नोन एज पेट्रोफ इक्वेशन, व्हिच इज 2 पाई स्क्वायर R by C mu ns by p. अगर हम इस पे ध्यान से देखेंगे तो we'll find that this equation, it is having two non-dimensional numbers. One is r by c, which is ratio of radius of journal and radial clearance, and another is mu ns by p. Mu is absolute viscosity in newton second per meter square, and ns is r pace of journal, and p is bearing pressure. पेट्रोफ ने जो इक्वेशन दी उससे हमको दो डायमेंशनल पैरामीटर्स तो मिले ही, साथ ही ये भी मालूम चला कि ये डायमेंशनल पैरामीटर्स जो हैं वो दूसरी चीजों को गवर्न कर रहे हैं, लाइक फ्रिक्शनल टॉर्क, फ्रिक्शनल पावर, फ्रिक्शन लॉस एंड टेम्परेचर राइज इन द बियरिंग. देन केम मैकीज इन्वेस्टिगेशन, बिकॉज वी नो दैट एज वी हैव डिस्कस अर्लियर, पेट्रोफ इक्वेशन कैन नॉट बी अप्लाइड टू bearings that are having horizontal shaft. So Mckee's ka jo investigation tha, that was based on experimental analysis. He has plotted F, which was friction coefficient, versus one dimensionless parameter, that is bearing characteristic number. Inferences Mckee's ne bade important inferences diye. Aap dekh sakte hain diagram mein, there is one line AC which is dividing the plot between two parts. To the left of line AC, it is thin film lubrication. It is also called as unstiff lubrication. And on the right side, it is thick film lubrication, which is also called as stiff lubrication. Now, yahan par hi samajhna bada important hoga ki why thick film is called as stable lubrication and why thin film is called as unstiff lubrication. And hum kahan chahenge hamare bearing ko operate karna. Pehle thick film ki baat karte hain. आप C और D के बीच में कोई भी पॉइंट अज्यूम कीजिए, उस पॉइंट पे हमारी बेयरिंग सपोज ऑपरेट कर रही है. किसी कारण से अगर टेम्परेचर बढ़ता है, टेम्परेचर बढ़ने से क्या होगा, टेम्परेचर बढ़ने से फ्रिक्शन बढ़ेगा. फ्रिक्शन बढ़ने से आपका जो फ्रिक्शन बढ़ेगा, कोएफिशिएंट फ्रिक्शन बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ने से कोएफिशिएंट फ्रिक्शन बढ़ेगा, उसके कारण से क्या होगा, विस्कोसिटी कम होगी. टेम्परेचर बढ़ा, विस्कोसिटी कम हुई. इसका मतलब अगर हम किसी पॉइंट से सी और डी के बीच में किसी पॉइंट से राइट में जा रहे हैं, तो अपने आप से विल कम बैक. मतलब इस रीजन में जो वेरिएशंस हैं वो क्या हैं, सेल्फ करेक्टिंग. इसके उलट यदि हम रीजन बी सी में जाएं, तो वहां पर आप देखेंगे टेम्परेचर बढ़ने से फ्रिक्शन कोएफिशिएंट कम हो रहा है. फ्रिक्शन कोएफिशिएंट कम हो रहा है, इसका मतलब विस्कोसिटी बढ़ रही है. तो एक बार हम अगर एक पॉइंट से चल गए, तो वहां पर जो वेरिएशन होगा, इट इज नॉट सेल्फ करेक्टिंग, इट इज कंपाउंडिंग. इसका मतलब ये हुआ, हम हमेशा चाहेंगे कि हम हमारी बियरिंग को सी और डी रीजन में ऑपरेट करें. ऐसा करने से ये होगा कि देयर विल ऑलवेज बी अ थिक फिल्म प्रेजेंट बिटवीन द शाफ्ट एंड द बियरिंग, एंड देयर विल नॉट बी एनी मेटल टू मेटल कॉन्टेक्ट. और ये जो पॉइंट सी है, ये वो पॉइंट है जिसपे फ्रिक्शन कोएफिशिएंट मिनिमम है. इस पॉइंट पर जो बियरिंग कैरेक्टरिस्टिक नंबर की वैल्यू है, उसको हम बोलते हैं बियरिंग मॉड्यूलस.
तो मैकीज ने किए उसके टेक अवे पॉइंट्स ये थे कि थिन फिल्म और अनस्टेबल एप्लीकेशन अन्य रीजन में वेरिएशंस जो हैं वो कंपाउंडिंग हैं। हम कभी नहीं चाहेंगे कि हमारे बियरिंग इस रीजन में ऑपरेट करे, और जो थिक फिल्म रीजन है वहां पर वेरिएशंस जो हैं वो सेल्फ करेक्टिंग है। हम हमेशा चाहेंगे कि हमारी बियरिंग इस रीजन में ऑपरेट करे। उसका फायदा ये होगा कि हमको हमेशा एक थिक फिल्म मिलेगी, तो वो इंश्योर करने के लिए हम चाहेंगे कि जो हमारा बियरिंग कैरेक्टरिस्टिक नंबर हो वो एटलीस्ट 5 से 6 गुना हो बियरिंग मॉडुलस का, और अगर हैवी लोड्स हैं तो हम चाहेंगे कि ये नंबर 15 गुना हो। आफ्टर मैकीज वी हैव रेनॉल्ड्स इक्वेशन व्हिच वाज इवॉल्वड इन 1886। रेनॉल्ड्स की जो इक्वेशन थी दैट वाज बेस्ड ऑन डिफरेंशियल इक्वेशन डिराइव बाय द रेनॉल्ड्स। रेनॉल्ड्स की जो इक्वेशन थी उसके अजम्पशंस थे, उसने न्यूटन्स लॉ विस्कोसिटी को फॉलो करना चाहिए, लुब्रिकेंट शुड बी इनकम्प्रेसिबल, विस्कोसिटी लुब्रिकेंट शुड बी कॉन्स्टेंट, और प्रेशर अक्रॉस द फिल्म इट इज अज्यूम्ड दैट द थिन फिल्म इज सो थिन दैट प्रेशर अक्रॉस द फिल्म इज कॉन्स्टेंट। द शाफ्ट एंड बेयरिंग वर अज्यूम्ड टू बी रिजिड एंड इट वॉज अज्यूम दैट देर इज कंटिन्यूस सप्लाई ऑफ लुब्रिकेंट। इक्वेशन विच इज कॉल्ड एज रेनॉल्ड्स इक्वेशन, बट द इश्यू विथ दैट इक्वेशन वॉज दैट देर वॉज नो एग्जैक्ट एनालिटिकल सोल्यूशन फॉर दिस इक्वेशन फॉर बियरिंग विथ फाइनाइट लेंथ। थियोरिटिकली सोल्यूशन कैन बी फाइंड बट फॉर अ वेरी शॉर्ट बियरिंग और फॉर अ बियरिंग विथ इन्फिनेट लेंथ, बट इट वॉज नॉट पॉसिबल इन दोज टाइम्स टू फाइंड द एग्जैक्ट सोल्यूशन ऑफ दिस इक्वेशन। फिर 1900 एंड 58, 1958, रेमोंडी एंड बॉयड ने रेनॉल्ड्स इक्वेशन को कंप्यूटर पे इटरेटिव टेक्निक से सॉल्व करने की कोशिश की। उन्होंने ये पाया कि सॉल्यूशन में इट इज पॉसिबल टू फाइंड मैनी नॉन डायमेंशनल पैरामीटर्स। फॉर एग्जाम्पल ये डायग्राम में हम देखते हैं, ये एक हाइड्रोनिक बीयरिंग का डायग्राम है जिसमें जर्नल रोटेट कर रहा है एंड देर इज अ फिल्म प्रेजेंट बिटवीन द बियरिंग एंड जर्नल। इसके लिए रेमोंडी एंड बॉयड ने एक रेशियो निकाला विच इज अ नॉन डायमेंशनल नंबर विच इज रेशियो ऑफ ई बाय सी, इसेंट्रिसिटी रेशियो दैट इज ई बाय सी। ई इज इसेंट्रिसिटी बिटवीन द सेंटर ऑफ शाफ्ट एंड सेंटर ऑफ बियरिंग एंड सी इज रेडियल क्लियरेंस। इसको अगर सिंपल से हम ज्योमेट्रिकल तरीके से देखें तो वी केम अप विद एप्सिलॉन इक्वल्स टू 1 माइनस एच 0 बाय सी। इसका फर्क ये हुआ कि रेमोंडी एंड बॉयड जो एनालिसिस किया या इक्वेशंस निकाल इक्वेशन को के सॉल्यूशंस निकाले कंप्यूटर सिमुलेशन से, उससे बहुत सारे डायमेंशनलेस पैरामीटर्स हमको मिले जो कि बेयरिंग डिजाइन में बड़े हेल्पफुल हैं, बड़े इंपॉर्टेंट हैं। लाइक देयर इज वन पैरामीटर लेंथ बाय डायमीटर रेशियो, देन रेडियल क्लियरेंस रेशियो, कोफिशिएंट डिफ्लेक्शन वेरिएबल रेशियो आर बाय सी एफ, फ्लो वेरिएबल क्यू अपॉन आर सी एन एल। इस तरह से खूब सारे रेशियोज फाइंड आउट हुए जो कि बड़े इंपॉर्टेंट हैं व्हेन वी विल गो फॉर डिजाइनिंग ऑफ बियरिंग। रेमोंडी एंड बॉयड ने टेबल्स प्रोवाइड करी और चार्ट्स प्रोवाइड करी जो डिफरेंट नॉन डायमेंशनल नंबर्स के बीच में रिलेशन हमको बताते हैं, एंड दीज चार्ट्स एंड टेबल्स विल बी वेरी यूजफुल व्हेन वी विल डिजाइन स्टैटिक कोऑर्डिनेट बियरिंग। पिछली स्लाइड में हमने देखा टेबल्स जो प्रोवाइड करी रेमोंडी एंड बॉयड ने। इस टेबल में आप इस स्लाइड में आप देख रहे हैं जो चार्ट्स हैं, ऐसे काफ़ी सारे चार्ट्स अवेलेबल हैं बिटवीन टू नॉन डायमेंशनल नंबर्स। दिस चार्ट इज फॉर एस वर्सेस एच जीरो बाय सी, लाइक सिमिलर चार्ट्स आर अवेलेबल फॉर डिफरेंट नॉन डायमेंशनल नंबर्स। आई होप आपको समझ में आया होगा जो हमने आज किया है। इससे आगे की बात हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। थैंक यू सो मच।